जंगल का रंग क्यों गायब हुआ? रहस्य जो किसी को नहीं पता था। बहुत बहुत समय पहले धरती के एक गहरे कोने में छिपा था एक जंगल। नाम था इंद्रवन। यह जंगल कोई साधारण जगह नहीं थी। यहाँ के पत्ते बोलते थे, फूल गाते थे और जानवरों की आंखों में सपने चमकते थे। पर एक दिन अचानक जंगल का हर रंग गायब हो गया। उस सुबह सूरज उगा तो सही, लेकिन उसकी रोशनी में कोई रंग नहीं था। पेड़ स्याह हो चुके थे, नदियां काली और जानवर जैसे कोई भूतिया छाया बन चुके थे। रंगू, वो इंद्रधनुषी तोता जिसके पंख देखकर फूल शर्म से झुक जाया करते थे, अब खुद फीका हो चुका था। क्या मैं अब रंगहीन हूं? रंगू कांपती आवाज में बोला। छप्पू भालू, जिसने कभी खुद को आईने में देखा तक नहीं, अब पानी में अपना धुंधला चेहरा देखकर डर गया। चिंगारी लोमड़ी, जो चालाक थी, तेज थी, अब जंगल की चुप्पी में फंसी हुई थी। उसके कान कुछ सुन ही नहीं पा रहे थे। और गोलू हाथी की उसकी सूंड पहली बार कांपी थी। रंगू चुप नहीं बैठा। उसने अपने दोस्तों को इकट्ठा किया। ये कोई सामान्य घटना नहीं है। ये जंगल हमसे कुछ छिपा रहा है। चिंगारी बोली, मैंने बचपन में एक कहानी सुनी थी, एक काले राजा की, जो जंगलों से रंग चुरा लेता था, पर किसी ने उसे कभी देखा नहीं। कहीं वही वापस तो नहीं आ गया? सबकी सांसें थम गई। पांचों दोस्त निकल पड़े, जवाब ढूंढने, जंगल बचाने और एक ऐसे सच को उजागर करने जो सदियों से दफन था। पहला पड़ाव, धुंध का दरवाजा, जहां हर ओर कोहरा था और बीचों बीच खड़ा था धुंधिया नाग। उसने कहा, तुम रंग ढूंढने आए हो, पर अपने अंदर झांका है कभी? जंगल से रंग उसी दिन गायब होने लगे जिस दिन तुमने पेड़ काटे, नदियों को गंदा किया और जानवरों को अकेला छोड़ दिया। अगला रास्ता गया आसमान की ओर। वहां मिली काली चील। उसकी पंखों में थे रंगों के नक्शे, जंगल की तस्वीरें जो वो चुरा कर ले गई थी। मैंने कुछ नहीं चुराया, चील बोली। मैंने सिर्फ वो उठाया जिसे तुमने खुद फेंक दिया था। तुमने अपने रंगों की कीमत नहीं समझी, अब वे तुम्हारे नहीं रहे। तीसरे पड़ाव पर सबको रोक दिया गया। एक ठंडी काली दीवार ने, जो जादू से बनी थी, वहां मिली परिपंखुरी। उसने कहा, अब भी वक्त है। अगर तुम अपने अंदर का सच, साहस और प्रेम ढूंढ सको तो रंग लौट सकते हैं। पर अगर तुम सिर्फ बाहर ढूंढते रहोगे तो ये जंगल सदा के लिए मर जाएगा। सबसे अंत में वे पहुंचे काल रंग की काली गुफा। वहां न हवा थी, न रोशनी, बस एक अंधकार जो सांस लेता था। और उसी अंधकार से उभरा काल रंग। उसकी आवाज में गूंज थी, मैं वही हूं जिसे तुमने बनाया है। हर पेड़ जो काटा, हर नदी जो गंदी की, हर जानवर जो रोया, उसकी चीखों से मैं बना हूं। मैं तुम्हारे पापों का रंग हूं। रंगू ने अपनी आवाज उठाई, अगर तू हमारे अंदर से बना है तो हम ही तुझे खत्म करेंगे। फिर सब ने अपनी सबसे बड़ी कुर्बानी दी। झब्बू ने डरते हुए भी एक घायल सांप को बचाया। चिंगारी ने अपने सबसे बड़े राज को सबके सामने स्वीकार किया। गोलू ने एक सूखी नदी को खोदकर पानी निकाला। रंगू ने अपनी सबसे सुंदर पंख को जंगल को वापस दे दी। परिपंखुरी चीखी, यही है असली रंग, यही है जीवन। ये जंगल एक बार फिर चमक उठा। पेड़ हरे हुए, फूल मुस्कुराए, जानवर झूम उठे। पर एक सवाल बच गया, कालरंग मर गया या वो अब भी छिपा है? किसी के लालच में, किसी की खुदगर्जी में? अगर आज भी कोई पेड़ कटता है, कोई नदी सूखती है, कोई जानवर रोता है, तो समझ लो कालरंग लौट रहा है। अगर तुम चाहते हो कि जंगल के रंग कभी ना गायब हो, तो आज से कुछ बदलो। एक पेड़ लगाओ, एक नदी को साफ करो, या किसी जानवर को बचाओ। क्योंकि अगली बार शायद जंगल तुम्हारा इंतजार न करे।